हिंदुस्तान न्यूज एजेंसी। बबेरू कस्बे के अंतरा रोड स्थित घसीला तालाब के कब्रिस्तान में बारिश के चलते पानी के बहाव में एक कब्र खुल गई, जिसमें जनाजा दिखाई देने लगा। जब लोगों ने देखा तो पूरे शहर के अगल बगल गांवों पर चर्चा हुई और लोग मौके पर पहुंचे और देखा तो सही पाया गया। वहां से जनाजे को निकालकर दोबारा कब्र को खोदकर दफनाया गया। इस मौके पर हजारों लोगों की भीड़ इकट्ठा रही। आपको बता दें कि पूरा मामला अंतरा रोड स्थित घसीला तालाब के कब्रिस्तान का है, जहां पर नसीर अहमद पुत्र अलाउद्दीन निवासी कुर्रही थाना मिसंडा जो बबेरू में बाल काटने की दुकान किया था और वहीं उनकी लगभग 22 वर्ष पूर्व मौत हुई थी। कब्रिस्तान पर कब्र बनाकर दफनाया गया था, जिसमें आज मूसलाधार बारिश के कारण पानी के बहाव के चलते कब्र खुल गई थी, जिसमें नसीर अहमद का जनाजा दिखाई दिया। वहीं जब लोगों ने देखा तो आसपास के लोगों को सूचना दी और मौके पर आकर देखा तो कब्र की पहचान नसीर अहमद पुत्र अलाउद्दीन निवासी कुर्रही के नाम से पहचाना गया कि इनकी 55 वर्ष की उम्र में मौत हुई थी। वहीं जिनको इसी कब्र पर दफनाया गया था और बताया गया कि इनकी कब्र की मिट्टी कटने से जनाजा खुल गया था। लोगों ने देखा तो कब्रिस्तान कमेटी को जानकारी दी और जिन लोगों ने दफनाया था वो वहां आकर दूसरी कब्र खोद कर जनाजे को पुनः दफनाया गया। इस मौके पर हजारों की संख्या में लोग उपस्थित रहे। के बारे में और अहले सुन्नत के अकीदे के बारे में बयान फरमाएं। अरे धक्का ना मारो भाई। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद नसीम। ये जो आज कब्रिस्तान में जनाजा निकाला गया है, जी, क्या है पूरा मामला? मामला ये है सर, ये काफ़ी सालों से यहीं बस गए थे, यहीं रहते रहे, यहीं अपना काम वाम करते रहे और इनकी 20-22 साल पहले इनकी मिट्टी हाथ से ख़त्म हो चुके थे, इनको मिट्टी हो चुकी थी इनकी। और आज हमको कम से कम 6:30 बजे करीबन हमको कॉल पहुंचा, रिश्तेदारों ने बताया तो ऐसा ऐसा माजरा हो गया है। और ये हमारे चचेरे भाई हैं, परिवार के ही हैं, सगे में हैं हम लोग। और ये हमारे बड़े अब्बे के लड़के हैं। हमारे कम से कम 5 भाई थे, 5 भाई में लड़के में थे। तो आज जब आप यहाँ आए, तो क्या देखे हैं? हम जब यहाँ आए तो बॉडी देखा, बॉडी सलामत देखा, बॉडी है सलामत है, मगर बॉडी सूख गई है और कफन वैसे भी ताज़ा है। ऐसा लगता है जैसे अभी का कफन है, 2-4 रोज पहले का, ऐसा कफन दिख रहा है। हाँ, क्या है मामला, क्या है यहाँ? मामला ये था कि अभी हम मदरसे में थे तो फ़ोन पहुँचा हमारे पास कि बबेरू में ऐसा ऐसा मामला हुआ है, कब्र खुल गई है, बारिश की वजह से पानी वहाँ जा रहा है तो वहाँ पे मुर्दा जाहिर हो रहा है, यानी उसका कफन दिख रहा है। तो हम डॉक्टर कामिल हमारे बहुत अजीज़ हैं, हमने उनको फ़ोन किया तहकीक के तौर पे कि कामिल भाई क्या मामला है। तो कामिल भाई साहब ने कहा कि मौलाना साहब बात सच है, मैं भी निकल रहा हूँ। तो उसकी तहकीक के लिए हम भी वहाँ से फ़ौरन रवाना हुए और यहाँ पे आए तो लोगों का हुजूम लगा हुआ था। हम भी बाहर से देख रहे थे, लेकिन हमारे दिल को सुकून नहीं मिल रहा था कि तहकीक करना चाहिए, हकीकत हाल तक मुझे पहुँचना चाहिए। तो लोगों को हटा के मैं खुद कब्र में मतलब दाखिल हुआ और मुर्दे को मैंने निकाला और तहकीक की गर्ज से कि जिस्म सालिम है या नहीं, मैंने हाथ लगाया, पैर पे भी हाथ लगाया, सर में भी हाथ लगाया, सारे जिस्म में हाथ में फेरा। अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ सही सालिम मुझे नजर आया। क्या पता चला कि ये कौन है, कितने साल पहले? तकरीबन इनके बारे में बता रहे हैं कि 25 साल पहले इनको दफन किया गया था। इनका नाम नसीर अहमद है। हाँ, कुर्रही के रहने वाले हैं, यहाँ के निवासियों ने मुझे बताया। इनके और इनके बच्चे भी नहीं हैं, ये कुर्रही के थे, यहाँ के गुजर बसर कर रहे थे। तो फिर इनके वारिसीन यहाँ पे नहीं थे तो इसलिए हमें घुसना पड़ा और इनके कफन दफन में भी हमें मुकम्मल ताउन करना पड़ा। आए हैं, क्या है मामला ये? मैं घर में था, हाफिज गुलाम रब्बानी साहब किबला का मेरे पास फ़ोन गया कि यहाँ पर एक कब्र शरीफ खुली है और कफन ज़ाहिर है। लिहाजा मैं वहाँ से यहाँ आकर के देखा तो यकीनन कफन शरीफ सही था, मिट्टी ऊपर पड़ी हुई थी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जब यहाँ पर हजरत को निकाला गया तो जिस्म मुकम्मल सही सालिम है और हमारा ईमान और अक़ीदा है कि मुसलमान अहले सुन्नत अपनी कब्रों में ज़िंदा हैं। अल्लाह वालों की शान ही निराली है। हमारा ईमान अक़ीदा है कि हर सुन्नी मुसलमान
अपनी कब्र में ज़िंदा है। जैसे कि आया कि नबी मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला हो नहीं सकता। ये वहाबी देवबंदी नज़दीक खबीस मरदूद शैतान कहते हैं कि नबी मर के मिट्टी में मिल गए। गंदा घिनौना अक़ीदा है। हमारा अक़ीदा वही जो हमारे आला हज़रत ने दिया, तू ज़िंदा है वल्ला, तू ज़िंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छू जाने वाले। किस बेस पे आप बता रहे हैं कि सलामत हैं और क्या देख नहीं सकते, क्यों नहीं देखा? मौलाना नईमुद्दीन साहब क़िबला ने देखा है, उन पर हमें यकीन और भरोसा है। मुकम्मल तरीके से उन्होंने जायज़ा लिया है। शरीयत का हुक्म यही है कि चेहरा न देखा जाए और कफन खोल करके उनका दीदार न किया जाए। शरीयत का हुक्म यही है। तो शरीयत के सामने हम मुहताज हैं। कैसे क्लियर किया गया? अब मौलाना नईमुद्दीन साहब ने HNA हिंदुस्तान न्यूज़ एजेंसी।